हेलो गाइस, राजा कबूतर किंग गंगापुर सिटी में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये नरपट्ठा निकला है मेरा पंजाबी मलवई कबूतर से, और इसका जोड़ा इमरान भाई बताते हैं कबूतर जिंजान वाले, उन्होंने बताया उसी प्रकार मैंने इसका जोड़ा लगाया। पट्ठे की अभी से उड़ान 5-6 घंटे की दे रहा है। और शौक कीजिए लाल वाले पट्ठे का, पंजाबी मलवइयों में से निकला हुआ है ये नरपट्ठा है। और आप शौक कीजिए इसका, कैसा लग रहा है नर आपको पंजाबी मलवई।